বসন্ত এসে গেছে, আর বসন্ত আসা মাত্রই রং লেগেছে আকাশে বাতাসে আর মানুষের মনে। দোলের পরেও তাই বহু জায়গায় মহা সমারোহে পালিত হচ্ছে রঙের উৎসব, বসন্ত উৎসব। এদিন হাওড়ার টিকিয়াপাড়ায় হাওড়া ভারতীয় সাহু সমাজের উদ্যোগে সাহু ভবনে মহা সমারোহে আয়োজিত হলো হোলি প্রীতি সম্মেলন, যেখানে অতিথিদের সম্বর্ধনা জ্ঞাপনের পাশাপাশি সকলকে বিভিন্ন রঙের রাঙিয়ে তোলা হয়। এদিন এই হোলি প্রীতি সম্মেলনে উপস্থিত ছিলেন হাওড়া ভারতীয় সাহু সমাজের প্রেসিডেন্ট রামেশ্বর সাহু সহ সাহু সমাজের অন্যান্য সদস্যরাও। এখানে এসে অত্যন্ত ভালো লাগছে এবং আমি হাওড়া ভারতীয় সাহু সমাজের বহু অনুষ্ঠানে গেছি, বহু জায়গায় গেছি, গঙ্গাসাগরে গেছি, আপনার বাবুঘাটে গিয়েছি এবং প্রায় প্রত্যেক বাড়ি আমি এই এনাদের এই হোলি প্রীতি সম্মেলনেও আসি। আমার অত্যন্ত বন্ধু রামলক্ষণজি উপস্থিত আছে আমার সঙ্গে, আমরা সকলে মিলে চাই হাওড়া সাহু সমাজ আরও এগিয়ে চলুক, আরও মানুষের উপকার করুক, এটাই আজকের দিনে আমাদের প্রতিজ্ঞা। দুজনেই তো ভগবান, দুজনেই তো ভগবান, রাম তো কারোর ব্যক্তিগত নয়। রামনবমী সামনে আসছে, ওই দিন দেখবেন প্রত্যেক বাড়িতে মায়েরা রামের পুজো করেন, তার জন্য কোনো দল করার দরকার হয় না। আর কৃষ্ণ হচ্ছেন আমাদের প্রত্যেক হিন্দু পরিবারে সকালবেলা কৃষ্ণ পুজো হয়, কাজে রাম এবং কৃষ্ণ কোনোটাই আমাদের বাদ দিয়ে তো নয়, কাজে এটা যারা রাজনৈতিক পর্যায়ে নিয়ে যাচ্ছেন তারা ভুল করছেন। রাম কারোর একার নয়, কোনো রাজনৈতিক দলের নয়, রামচন্দ্র ভগবান প্রত্যেক বাড়ির, প্রত্যেক মানুষের এবং সমস্ত হিন্দু পরিবারে রামের পুজো হয়ই হয়, এটা আমার নিজস্ব ধারণা থেকেই আমি বললাম। আমি নিজে দেখেছি হাওড়ার অধিবাসী হিসেবে, হাওড়ার মেয়র পরিষদ হিসেবে, হাওড়ায় রাম মন্দির আছে, রামরাজ্যের তলা আছে এবং সেই রাম মন্দিরে এই কদিন বাদে যেদিন রামনবমী থাকবে 17ই এপ্রিল, দেখবেন সারা রাত লাইন হবে আগের দিন এবং পুজো হবে, সেইটায় কিন্তু কোনো দল মতভেদ কিচ্ছু নেই, ঠাকুর রামচন্দ্রের পুজো হবে, সেই জায়গায় কোনো দলাদলি নেই, রামও যা কৃষ্ণও তাই। আজকের দিনে দাঁড়িয়ে এনাদের আরও অগ্রগতি আমি কামনা করি। ভারতীয় সাহু সমাজ হাওড়া কেন পশ্চিমবাংলার মধ্যে একটা বড় জায়গা দখল করুক, এটাই আমার আশা। আপনি তো আমাদের মানে যত প্রোগ্রাম হয় পশ্চিমবাংলা সব আপনি মানে ওটা অ্যাটেন্ড করেন, এটাই তো আমাদের খুবই কি আমাদের পশ্চিমবাংলা অন্দরে যত ইউনিট আছে যে কোনো সংস্থাতে কোনো প্রোগ্রাম হলে সব এক জায়গা এক সব একত্রিত হয়ে যায়, এটাই ভালো লাগে। সেটাই আপনি দেখছেন কি আজকে হাওড়া ভারতী সাহু সমাজে আমাদের পশ্চিমবাংলা যত সংস্থা আছে সবাই এইখানে লোক উপস্থিত হয়েছে, খুব ভালো লাগেছে, ভালো ব্যবস্থা হয়েছে। পশ্চিমবাংলা যুবা সংগঠন আছে, এর মধ্যে হাওড়া ভারতী সাহু সমাজ যেটা যুবা সংগঠন আছে এটা অত্যন্ত ভালো। আর এইখানে যুবা শক্তি মানে আমাদের পশ্চিমবাংলার যত ইউনিট আছে সব থেকে বেশি ছেলে এইখানে আছে, আর এত ভালো কর্মাটে এই ছেলেগুলো কি আপনি বিশ্বাস করবেন না। আমাদের ওইখানে গঙ্গাসাগরতে যখন ওই শিবির লাগে, গঙ্গাসাগর শিবির লাগে, এইখান থেকে সব ইয়াং ছেলেগুলো গিয়ে 3 দিন কন্টিনিউ ওইখানে সেবা দেয়। তো আমাদের যুবা শক্তি ভালো আছে, মানে আমি আপনার মাধ্যমে আমি ভারতীয় হাবড়া ভারতী সাহু সমাজ যুবা সংগঠনকে ধন্যবাদ দিচ্ছি কি আপনাদের যেরকম কাজ করছেন আগে এরকমই কাজ করবেন। আজকে তো শুভেচ্ছা তো দিলাম, শুভেচ্ছা তো আমাদের এটাই আছে কি ভালো, তোমাদের সবাই ভালো থাকুক, সবাই সুস্থ থাকুক, আর এইরকম আপনাদের প্রত্যেক বছর প্রোগ্রাম করেন, থ্যাংক ইউ, ধন্যবাদ। আমাদের সাহু সমাজ কে সংগঠন মে जो कमजोरी था उसको तुमने पूरा कर दिया है। पूरे कलकत्ता और पश्चिम बंगाल के जितने साहू संगठन है सब जगह तुम जा करके जिस तरह से माने प्रचार कर रही है और हम लोग टीवी से मोबाइल से जो देख रहे हैं उससे हमको लगता है कि साहू समाज में अगला यदि प्रेसिडेंट का चुनाव होगा तो तुम जीत सकती है, क्योंकि क्योंकि तुमने 42 संस्था को एक करने का जो ठीका लिया है
उससे सब लोग बहुत खुश हैं। हम चाहते हैं हावड़ा भारतीय साहू समाज तो आगे बढ़ेगा, उसका युवक आगे बढ़ेगा और तुम भी आगे बढ़ो और साहू समाज का आगे बढ़ाओ। एकमात्र एटर पेचने हमारे शक्ति हो युवा शक्ति, विशेष करे हावड़ा भारतीय साहू समाज युवा संगठन एत स्ट्रंग, एत यंग ऐले के बुढ़ो हरा हा चल्लिस থেকে পঁয়তাল্লিশ কে বলছে চল্লিশই থাকছে, এত এনার্জেটিক যে এদের দ্বারা আমরা আগামী আশা করছি আমরা আগামী দিনে বহু বড় বড় কাজ আমরা উদ্ধার করব, এটা আমাদের পুরোপুরি বিশ্বাস। আমি তাদেরকে শুভকামনা করি, তারও আরা ডিসিপ্লিন ম্যানারে যেভাবে কাজ করছেন আরও ডিসিপ্লিন ম্যানারে কাজ করবেন এই আশা রাখবো। আমার ধন্যবাদ রইল আপনার মাধ্যমে, এখানকার যুব শক্তি যারা আছেন তারা আরও সুসংগঠিত হোক, আরও সুমিলন হোক, সুচিন্তক হোক, এই কামনা করি। বহুত আচ্ছা লাগা আজ हम लोग जो होली प्रीत सम्मेलन मना रहे हैं यहाँ पर, बहुत से हमारे बंधु हमारे अतीत बहुत से गेस्ट आए, 500-600 का करीब लगभग भीड़ हुआ है यहाँ पर। हम लोग बहुत हर्षोल्लास के साथ होली का पर्व लग रहा है, जैसे हम लोग होली का त्यौहार मना रहे हैं। जो सम्मेलन यहाँ पर हम लोगों का हो रहा है बहुत ही उत्साह के साथ हो रहा है और हम लोग बहुत से ऐसे प्रोग्राम करते हैं, जैसे गंगा सागर में 3 दिन 12 से 15 तक वहाँ दिन रात सेवा करते हैं, भोजन चाय नाश्ता बहुत सी सेवाएं वहाँ, ब्लड डोनेशन करते हैं यहाँ पर और छठ पूजा का भी कार्यक्रम करते हैं और युवा संगठन हमारे साथ पूरा सहयोग करता है वो, और हम लोग यहाँ पर शीतला चांद में भी बहुत अच्छा प्रोग्राम करते हैं, शीतला माँ का प्रसाद वितरण करते हैं वहाँ पर, बहुत से ज़्यादा संख्या में लोग वहाँ उपस्थित होते हैं और हावड़ा भारतीय साहू समाज द्वारा बहुत से सामाजिक कार्य किए जाते हैं, जैसे कि वैवाहिक गरीब लड़कियों का शादी विवाह में सहयोग किया जाता है, बहुत सी हमारी संस्थाएं सामाजिक कार्य करती हैं। हम लोगों ने यहाँ पर आज अबीर गुलाल का प्रोग्राम किया, नाश्ता का प्रोग्राम किया, ठंडाई का प्रोग्राम किया, सभी को गुलाल और अबीर लगा करके गले से गले मिले हैं, सब लोग यहाँ से बहुत खुशी थे, खुशी के साथ गए और हर्षोल्लास के साथ यहाँ पर होली प्रीत सम्मेलन मनाए हम लोग के साथ मिलकर। आज हावड़ा भारतीय साहू समाज द्वारा आयोजित होली प्रीत सम्मेलन एक भव्य रूप आज लिया है और ये बहुत ही सराहनीय बात है कि हमारे कलकत्ता में जितने भी साहू समाज के पदाधिकारी गण थे सब उपस्थित हुए, राजनीतिक दल के भी उपस्थित हुए, चाहे वो तृणमूल करते हो या भाजपा करते हो या कुछ भी करते हो, लेकिन हम लोगों ने सबको एक मंच पर बैठाया। पहले भाईचारगी है, उसके बाद कोई अपना दल है, तो यह परिचय हम लोगों ने दिया कि अगर हम लोग पहले भाईचारगी है, दल अपने जगह पर है, न यहाँ पर कोई भाजपाई है, न यहाँ पर कोई तृणमूल है, न यहाँ पर कोई कांग्रेस है, यहाँ पर सब भाई भाई हैं। इस विचार से हम लोगों ने आज जो होली प्रीत सम्मेलन का रखा कि बुराई के ऊपर अच्छाई की जीत, ये हमारा सनातन धर्म जो सिखलाता है, यही चीज आज हम लोगों ने यहाँ पर पेश किया। देखिए, कोई भी प्रोग्राम अगर होता है, अगर कोई भी हम गेस्ट को बुलाते हैं, गेस्ट को अगर अपने तरफ से हर तरह से सम्मानित करते हैं और गेस्ट को अगर हम खुश करते हैं तो गेस्ट भी जो है खुश होकर ही हम लोगों को सारी बातें बोलेगा और हम लोगों को उसी हिसाब से उसका रिप्लेसमेंट देगा। मैं हावड़ा भारतीय साहू समाज के तरफ से जितने भी हमारे अतिथिगण, जितने हमारे साहू भाई आए हैं, सबको होली की हार्दिक शुभकामना और शुभेच्छा। कहना यही चाहेंगे, हम हावड़ा भारतीय साहू समाज के कार्याध्यक्ष हैं, आज हम लोग युवा सहित पूरा वेस्ट बंगाल के 42 संस्था से सब सदस्य सेक्रेटरी आए, हम लोग बहुत अच्छी तरह से होली मिलन समारोह मनाए और सब खुशी अपने घर के लिए रवाना हुए। मैं यही कहना चाहता हूँ, इससे और क्या ज्यादा। हम लोग सब साहू बंधु एक है, हम लोग का चाहे गंगा सागर हो, चाहे शीतला माँ का स्नान यात्रा हो या छठ पूजा कैंप हो,
हम लोग सब एक है और हमेशा एक रहेंगे। हावड़ा भारतीय साहू समाज का युवा संगठन अभी बहुत अच्छा काम कर रहा है, बहुत ही एकता बनाए हुए संगठन को आगे बना के आगे बनाने का काम कर रहे हैं। हम उसको हार्दिक शुभकामना देते हैं कि हावड़ा भारतीय साहू समाज का युवा शक्ति बहुत आगे बढ़े और अपने समाज को पूरे साहू बंधु को लेके आगे की ओर अग्रसर करे, ताकि हम लोग भी अपने बुजुर्गों को लेके अपने पदाधिकारी को लेके इस प्रोग्राम को आगे बढ़ाएंगे तो हम लोग को भी खुशी होगा, युवा को भी खुशी होगा और हम लोग अच्छा से अच्छा आगे से आगे अच्छा से अच्छा प्रोग्राम को कर पाएंगे। वे कहते हुए अपना व्यक्ति को समाप्त करते, जय साहू समाज। हावड़ा भारतीय साहू समाज एक बहुत पुरानी संस्था है और आज होली प्रीति सम्मेलन मना रहा है। मेरा परिवार इतना बड़ा हो गया कि साहू समाज की होली का उत्सव बसंत पंचमी से शुरू हुआ और चैत पूरा चैत महीना तक होली सम्मेलन मनाया जाता है। आज इनका डेट आते आते होली पार हो गया, यही सोच लीजिए होली। हम लोग का परिवार कितना 42 संस्था है, 42 संस्था मैंने एक एक दिन मनाता है तो 42 दिन तो ये उतना तो समय है ही नहीं। सारे परिवार जितने समाज जुड़े हुए हैं एक दूसरे जगह जाते हैं, उसी हिसाब से मेरा संगठन इतना बढ़ गया कि होली के बाद भी होली प्रीति सम्मेलन हम लोग मना रहे हैं और कल दुर्गापुर साहू समाज में भी होली प्रीति सम्मेलन होगा। हम लोग सब पश्चिम बंगाल साहू सभा के अंतर्गत सब सारी समाज एक जुट हैं और ये हावड़ा भारतीय साहू समाज एक विकसित समाज है। इनका गंगा सागर में बहुत बड़ा एक धर्मशाला है जो उस समय गंगा सागर के मेला के समय पूरा 10 दिन का इन लोग सेवा, फ्री सेवा, एकदम निःशुल्क सेवा देते हैं। रहने का खाने का उत्तम व्यवस्था रहती है और एक शीतला माता का यहाँ बहुत बड़ा अनुष्ठान होता है हावड़ा में, उस पर भी बहुत बड़ा बढ़ चढ़ के इन्होंने इस समाज भाग लेता है। और आज ये प्रीति सम्मेलन है, होली प्रीति सम्मेलन है, इसमें उत्तम भोजन की नाश्ता सारी व्यवस्था है, बहुत आनंद आ रहा है। और समाज इसी तरह मेरा साहू समाज प्रत्येक दिन आगे की ओर है। मैं आगे भी इस मीडिया के थ्रू बताया हूँ कि मेरा समाज इतने रफ्तार स्थिति से जा रही है सभी मामले में, आज एंजॉय के मामले में भी, आज किसी प्रकार का सोशल वर्क के भी मामले में भी, ब्लड डोनेशन कैम भी इस समाज आगे साल किया था बहुत बड़े रूप से और विभिन्न रकम का कार्यक्रम सब समय करते रहते हैं। साहू समाज सब समय हम लोग देश के साथ हैं, समाज के साथ हैं और इसी तरह से हम लोग का जो भी रोजगार का आमदनी का जो भी भाग है, जो हम लोग दशम भाग जिसको बोलता है, हम लोग सामाजिक काम धार्मिक काम में खर्च करते हैं, उसी से मेरा परिवार भी आज खुशी है और मेरा देश भी खुशी की तरफ चल रहा है। जय हावड़ा भारतीय साहू समाज। ये यहाँ का प्रोग्राम जुगों ने बहुत वर्षों के बाद पहली बार बहुत बढ़िया प्रोग्राम किया है और अच्छा लगा, किंतु ये शक्ति युवा शक्ति के जो है शक्ति उसको बरकरार रखना है तब तो और आगे बढ़ सकता है। और अगर कहीं किसी प्रकार का बाधा आया या स्टॉप हो गया तो वहीं पर वो समाप्त होने की संभावना ज़्यादा है। जब सोडा बोतल की तरह से युवक लोग आता है, सुबह बोतल छिप्पी खोलने के बाद इधर के उधर हो जाते हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए। सब कोई मिलजुल के और करना, जहाँ जहाँ प्रेम स्नेह भालोबासा ये सभी रहना चाहिए और अपने अंदर का जो गुनाहगार आदतें हैं उनको छोड़ना चाहिए, जब ही समाज जो है आगे बढ़ता है। और युवक ही समाज का रीढ़ है, रीढ़ बैकबोन ऑफ द समाज। अगर ये लोग नहीं जागेगा तो फिर समाज आगे नहीं बढ़ सकता। পুরো ওয়েস্ট বেঙ্গল সাউ সমাজ থেকেই সব এসছে, 42টা সংস্থা থেকেই সবাই এসছে, একমাত্র আমরাই সাউরাই দোলের পরও আমরা প্রীতি সম্মেলন করি, একমাত্র আমরা সাউরাই করি, আর কোনো কেউ করতে পারে বলে আমার মনে হয় না। এখনো পর্যন্ত যেটা হচ্ছে কলকাতা সাউ সমাজ করেছে, তক্তিয়া সাউ সমাজ করেছে, আরও মানে বিভিন্ন এ করেছে, এই লাস্ট আমাদের হাওড়া সাউ সমাজ করলো। সাউরা সাউ বন্ধুরা সব সাউ সমাজের এরা সব নিশ্চয়ই বড় মানে একত্রিত হচ্ছে, এক জায়গায় জড়ো হচ্ছে, আরো আরো মানে বড় করে এ মানে যত দিন যাবে সাউ সমাজ তত আরো বাড়বে, আরো উন্নতি করবে, যাতে সাউ সমাজ আরো মানে উন্নতির দিকে যায়, দেশের কারো কাজ করতে পারে। এ সমাজ বহুত
पुराना समाज है और इस समाज में जितने अच्छे अच्छे लोग जुड़े हैं, जिस तरह से समाज सेवा के हर क्षेत्र में मिलजुल कर अग्रसर रहते हैं, तो ये समाज बिल्कुल बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और हमेशा इन लोगों में जिस तरह से एकता रहती है समाज के काम के प्रति और समाज के भलेपन के प्रति, यही जो है इस समाज को आगे बढ़ाता है और ये समाज हमेशा इसी तरह से आगे बढ़ते रहेगा। ये बहुत ही अच्छा लग रहा है आज समाज के अंदर आके, और मेरा जो ये साहू समाज है एक परिवार के भांति है, परिवार की तरह हम लोग कार्य कर रहे हैं और हम लोग का मेन मोटो है सेवा देना। तो आज सेवा के माध्यम से सभी इकट्ठे हो रहे हैं और समाज में एक अच्छा मैसेज जा रहा है और सभी कोई आज साहू समाज का प्रशंसा कर रहे हैं, क्योंकि इसलिए प्रशंसा करें कि उसका कार्य है सेवा देना, है ना। इसलिए सभी कोई मिल के आज 42 संस्था जो है मिल के कार्य कर रही है, सभी एकजुट हो गए हैं, तो साहू समाज का जगह जगह में नाम हो रहा है और जगह जगह में कार्यक्रम हो रहे हैं और आज यहाँ भी हो रहा कार्यक्रम इनका। अभी धनंजय जी बता रहे थे कि बहुत सारी एक्टिविटी करते हैं, गंगा सागर में इन कैंप चलता है, उपरांत शीतला माता का जब वो यहाँ चांद निकलता है उसमें भी यहाँ पे सेवा देते हैं लोग भक्तों के बीच में जाके। तो बहुत सारे कार्य हैं, तो जब आप अच्छे कार्य करेंगे तभी आप समाज के अंदर एक अच्छा मतलब मैसेज दे सकते हैं और समाज में एक नाम आप कमा सकते हैं। तो बहुत बड़ा एक जरिया है और समाज में बहुत बड़ी शक्ति होती है, समाज के द्वारा आप बहुत बड़े से बड़े कार्य कर सकते हैं और कार्य जब करेंगे तो स्वतः ही आपका सब जगह में नाम हो जाएगा। तो अच्छे कार्य का नाम होता है, तो मतलब बोलते हैं ना कि बड़े बड़े ब्रांड नहीं चाहिए, हमको वर्क चाहिए। तो हमारे साहू समाज के जितने भी बंधु हैं सब अच्छे अच्छे कार्य कर रहे हैं, सभी धन्यवाद के पात्र हैं और हमारी जो तितिर दीदी हैं वो सब जगह में पहुंच जाती हैं, पूरे साहू समाज का जो कार्यक्रम होता है हर एक जगह में दिखती है, तो उनको भी हम विशेष रूप से धन्यवाद देते हैं। और हमारे कलकत्ता साहू समाज राजेश्वर जी हैं, तपसिया साहू समाज के हमारे महासचिव जी धनंजय जी हैं और भैया हैं क्या नाम भूल गए इनका, वेद प्रकाश जी, और हमारे शैलेश जी हैं सुहाजर साहू वेलफेयर सोसाइटी के सेक्रेटरी, और मैं साहू सुहाजर साहू वेलफेयर सोसाइटी के जनरल सेक्रेटरी हूँ शंभुनाथ साहू, और हमारे भाई क्या नाम है मनोज जी LIC वो भी आए हुए हैं। तो बहुत सारे भाई हम लोग उपस्थित हैं और हमारे रूपचंद जी आए हुए हैं जो हम सबका गार्जियन है, हमारे भगवान जी आए हुए हैं, ML साहू जी आए हुए हैं। तो बहुत अच्छा लग रहा है सबके साथ में मिलके और सबसे सीखने को मिल रहा है आज। क्या हम लोग मतलब ये सीखने का काम करें समाज में, क्या है ना बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग के अंदर एबिलिटी है, जैसे बोलते हैं मानव के अंदर महामानव बनने की शक्ति है लेकिन वो अपने आप को अंदर से एबिलिटी दिखाए। तो आज के हम लोग समाज में जाते हैं तो बहुत सारे चीज सीखने को मिलता है, तो आज समाज में जब जाएंगे कार्य करेंगे तो हम लोग बहुत से बड़े से बड़े कार्य करेंगे और सीखने को मिलेगा। बोले जय साहू समाज की जय। बहुत अच्छा लग रहा है आज हमारे साहू समाज में, प्रत्येक साहू समाज में होली प्रीति सम्मेलन होता है, जितना भी मतभेद होता है हम लोग मतभेद दूर करके गले गले मिल करके सभी मन मुटाव को दूर करते हुए समाज को आगे बढ़ा रहे हैं। हमारे एक आवाज पे पूरे कलकत्ता नहीं पश्चिम बंगाल साहू समाज के लोग उपस्थित होते हैं। हमारे साहू समाज का कोई भी प्रोग्राम में पश्चिम बंगाल का कलकत्ता साहू समाज का सभी को योगदान अमूल्य है, सभी आते हैं मिलते हैं एक दूसरे का प्रोग्राम सफल बना रहे हैं, इसलिए हमारे समाज में कोई भी मतभेद नहीं है और बहुत आगे की ओर हम लोग बढ़ रहे हैं। आने वाला समय नंबर 1 पोजिशन पे हम लोग रहेंगे। साहू समाज जय, साहू समाज जय, पश्चिम बंगाल साहू समाज। आज हावड़ा भारतीय साहू समाज में जो आए हैं बहुत बहुत अच्छा लग रहा है, हर संस्था से मैंने जो है अध्यक्ष सचिव उस अध्यक्ष सब आए हैं और यहाँ का जो है युवा शक्ति बहुत है, युवा शक्ति मैंने जिंदाबाद समय रहे बढ़ चढ़ कर युवा से काम करे, हमें बहुत अच्छा लगा। जय साहू समाज। होली का जो है सभी को बहुत बहुत बधाई और शुभकामना। होली में भाईचारे का रंग यहीं पे सचमुच चरितार्थ हुआ है और यहाँ पे जाति भेदभाव और राजनीति से ऊपर आपको तो देखकर एक चीज समझ में आ गया होगा कि साहू समाज ने हर किसी को एक मंच पर कर दिया और होली जो कहा जाता है रंगों का त्योहार है, तो यहाँ तो साफ दिख गया कि सारे रंग मिक्स होकर के एक खुशहाली के रंग में रंग गए और बहुत आनंद आया यहाँ पर। यहाँ एक रक्तदान शिविर भी है और शहीदों की याद में, तो ये अपने आप में साहू समाज एक तो दर्शाता है कि अनेकता में एकता होली मिलन करके, और दूसरा राष्ट्रभक्ति शहीदों के याद में रक्तदान। तो मैं साहू समाज से
लोगों को सीखने को कहूंगा कि लोग कम से कम ये सीखें कि अगर साहू समाज ऐसा कर सकता है तो बाकी समाज क्यों नहीं। इनके रक्तदान शिविर का जो आयोजन है वो सफल हो, और इनको क्या शुभेच्छा देना, ये हम लोगों को शुभेच्छा और आशीर्वाद दे रहे हैं। एक रंग में जब सबको ये लोग रंग सकते हैं तो ये कुछ भी कर सकते हैं। देखिए, ये हावड़ा साहू समाज द्वारा आयोजित जो कार्यक्रम है, रंगों का उत्सव था, रंगों के उल्लास में सारे लोग उल्लासित थे, और ये साहू समाज मिलकर जिस तरह से सावक सारे विभिन्न प्रांत से लोग आए हैं और सारे मिलके यहाँ जिस तरह से खुशियां मनाते हैं, रंगों का त्योहार है, एक दूसरे के भाईचारा का संदेश देते हैं, आपस में कोई अगर बैर हो कहीं उसको भूल के सारे लोग एक साथ समाज विकास के कारण जो भी कहीं इनका सहयोग लगता है एक दूसरे में सारे सहयोग करते हैं, और हम लोगों से भी कहीं अगर आवश्यकता है तो सहयोग मांगते हैं और हम लोगों को आशीर्वाद देते हैं, कहते हैं कि भाई आप लोगों को भी कोई सहयोग चाहिए तो सहयोग करते हैं। भाईचारा का त्यौहार है, सारे लोग चाहे जिस भी राजनीतिक मंच से हो, जिस भी धर्म से हो, जिस भी जात से हो, सारे लोग मिल के कोशिश करते हैं एक साथ आने का और एक साथ खुशियाँ मनाने का। आशा करता हूँ इस तरह से ये लोग सारे उल्लास के साथ आगामी वर्ष में इस तरह से खुशियाँ मनाते रहें और पूरे साल जिस तरह से समाज के विकास में कुछ कार्य करते हैं उस तरह से युवा कार्य करते रहे। इन लोगों को बहुत बहुत शुभकामना, बहुत बहुत बधाई, धन्यवाद। ब्यूरो रिपोर्ट, न्यूज़ बांग्ला।